ये कुत्तों की मौत शब्द मुझे बहुत ठीक लगा। गुरजीएफ निरंतर अपने शिष्यों से कहा करता था कि जिस व्यक्ति ने ध्यान नहीं किया वो कुत्ते की मौत मरेगा। किसी ने उससे पूछा कुत्ते की मौत का क्या अर्थ होता है, तो गुरजीएफ ने कहा कुत्ते की मौत का अर्थ ये होता है कि व्यर्थ जिया और व्यर्थ मरा, दुत्कारें खाई, जगह जगह से भगाया गया, जहां गया वहीं दुत्कारा गया, रास्ते पे पड़ी जूठन से जिंदगी गुजारी, कूड़े करकट पे बैठा और सोया, और ऐसे ही आया और ऐसे ही व्यर्थ चला गया। न जिंदगी में कुछ पाया, न मौत में कुछ दर्शन हुआ। कुत्ते की मौत। लेकिन हमें लगता है कि कभी कभी कोई कुत्ते की मौत मरता है। बात उल्टी, कभी कभी कोई मरता है जिसकी कुत्ते की मौत नहीं होती। अधिक लोग कुत्ते की मौत ही मरते।